الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المسدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين عاني والقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا الله على وعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الحكيم في قرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون صلوات التماس ہے ایک سورہ فاتحہ تین مرتبہ سورہ اخلاص مرحوم و مقبور سید رضا احمد جعفری ابن سید رضی احمد جعفری سید رضا احمد جعفری ابن سید رضی احمد جعفری رحم اللہ من قرأ الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا اللهم صل على محمد وعلى محمد صلوات الله عليه وسلم سورہ مبارک سجدہ کی 24ویں آیت اللہ اس آیت میں اپنی حکمت عملی کو بیان کر رہا ہے اس آیت کریمہ میں اللہ اپنے کام کو بیان کر رہا ہے اس آیت میں اللہ اپنی عدالت کو بیان کر رہا ہے اس آیت میں اللہ کس کو فضیلت کس بنیاد پر دیتا ہے اس قاعدے اور قانون کو بیان کر رہا ہے اور اللہ اس آیت کریمہ میں ہم پر ایک لطف نازل کر رہا ہے یہ آیت کے پیغامات ہیں جو ترجمے سے پہلے میں آپ کو عرض کر رہا ہوں بیان کر رہا ہوں کہ اس آیت میں جو پیغامات ہیں ان میں سب سے پہلا پیغام یہ ہے کہ منصب اور عظمت اور کرسی عطا کرنا اللہ کا کام ہے اور کسی کو اگر کوئی عظمت چاہیے کوئی منصب چاہیے کوئی کرسی چاہیے تو یا وہ اللہ سے ڈائریکٹ لینے کا اہل ہونا چاہیے یا اللہ نے جنہیں کرسی دی ہے ان کا پابند ہونا چاہیے اس کے علاوہ اگر صلوات پڑھ لیں محمد دیکھئے اسی مجلس کی موٹی سی مثال لے لیجئے جناب عارف قاسمی صاحب نے اپنے پدر نسبتی کی مجلس سے ترہیم میں مجھے حکم دیا کہ میں مجلس پڑھنے آؤں تو ان کے کہنے پر ان کے دعوت پر میں ممبر پہ بیٹھا ہوں تو اگر مجلس تیار ہو اور کوئی بھی جا کر ممبر پہ بیٹھ جائے
और उससे पूछा जाए कि जी आपको किसने कहा, और वो कहे जी मुझे किसी ने नहीं कहा, मैं खुद से बैठ गया हूँ, तो एक मोटा सा लफ्ज उसके लिए इस्तेमाल होगा कि ये गासिब है। बिठाने वाले की इजाजत के बगैर, मुंतजिम की इजाजत के बगैर अगर कोई इस आर्जी कुर्सी पर, वक्ती कुर्सी पर, कुछ देर की कुर्सी पर अगर कोई बैठ जाए तो उसे गासिब कहा जाता है। तो सिस्टम तोड़ने वाला या अल्लाह बनाए या जिन्हें अल्लाह ने बनाया है, ये हुस्न का पाबंद रहे। और ये भी याद रहे कि ये दुनिया हमारे लिए गुजरगाह है और एक पुल किसी हैसियत और कैफियत में है कि इस जानिब से उस जानिब जाने के लिए पुल चाहिए, और कितनी जल्दी इंसान पुल से गुजरता है। तो ये दुनिया पुल की तरह है, हम कहीं और के हैं, कहीं और जा रहे हैं, और ये जो पुल से गुजरने वाली कैफियत है ये इतनी ही देर की दुनिया है। मेरी और आपकी उम्रें क्या है, हजरत नूह की 2500 साल उम्र थी, 250 साल नहीं, 2500, 900 साल तक तो सिर्फ कश्ती बनाई, कश्ती 900 साल तक बनाते रहे, और उसका भी एक तारीफ है मगर मजमून वो नहीं है। तो 2500 साल के बाद जब हजरत नूह की रहलत हुई और फरिश्ता लेने आया तो पहले तो उसे लौटा दिया, कहा जिसने तुम्हें भेजा है मेरा मालिक, मेरा अल्लाह, मेरा खालिक, उससे जाके कहो कि कोई अपने महबूब को मारता है, या अल्लाह मैं तेरा महबूब हूं, अल्लाह से जाके कहो अपने महबूब को ही मारता है। तो मलकुल मौत जाकर फिर वापस आया तो कहा कि अल्लाह ने पैगाम दिया है कि कोई महबूब से मिलने का मुश्ताक नहीं होता। फिर तैयार हुए, हजरत नूह जाने के लिए, तो कहा कि ठीक है मैं तैयार हूं चलने के लिए। तो खड़े थे धूप में जब ये मुकालमा हो रहा था, तो कहले अच्छा इतनी इजाजत दे दो कि मैं साए में आ जाऊं। अच्छा ये भी नबियों का मकाम है कि फरिश्ते को लौटा सकते हैं, मौत इख्तियारी और रफा के यहां एक मुकम्मल आरिफाना गुफ्तगू है, यानी कुछ हस्तियां ऐसी हैं जिन्हें मौत इख्तियारी हासिल है, इख्तियारन जाएंगे, अपनी मर्जी से जाएंगे, यानी जब जाना चाहेंगे जाएंगे, मौत की मजलिस से वो कह सकते हैं कि आज नहीं हम कल चलेंगे, मेरे और आपके पास ये इख्तियार नहीं है। मगर कुछ हस्तियां ऐसी हैं जिन्हें अल्लाह ने ये मौत इख्तियारी का मनसब अता किया है, अपनी पसंद से जाएंगे, अपनी मर्जी से जाएंगे जी। मौत इख्तियारी के बाद में उरफा का कहना है कि गैर अंबिया को भी, गैर मासूमीन को भी ये कैफियत और ये दर्जा हासिल है। बात संगीन है और मैं संगीन बातें करता हूं तो फिर क्लिप उसी का ज्यादा बनता है, और फिर ये होता है कि जी देखो नई बात क्या करनी। अब मुसीबत हमारी है कि पुरानी बात करें तो कहेंगे पुरानी मजलिस पड़ रही, नई बात करें तो कहेंगे हमने आज तक सुनी नहीं है, तो हम कहां जाएंगे, ये हमने तो नहीं सुना, ये कहां से ले आए। तो हमें बातें वो, अब मुझे तो नहीं पता कि इसने क्या क्या सुना हुआ है, तो मैं वही सुनाऊं, ये तो मुमकिन ही नहीं है। एक संगीन बात करने जा रहा हूं, हजरत आयतुल्लाह बहजत के लिए भी बाद उरफा का कहना यह है कि उन्हें ये कैफियत और ये दर्जा हासिल था कि वो मौत इख्तियारी रखते थे, अपनी पसंद से जाएंगे, आज नहीं कल आ जाना, ये आज बुध का दिन है जुमेरात को आ जाओ ताकि मुझे ज्यादा अच्छा मरहर मिल जाए, बस ये इख्तियार, ये आम मकाम नहीं है, ये आम लोगों की बात नहीं है। इसके लिए मुद्दतों रियाजत उठाते हैं जब जाके ये मकाम मिलता है। अगर यहां तक मेरी बात मेरे बच्चे मेरे कमीशन साथी ले गए हो, मेरी बात उन्होंने ले ली हो, तो अब एक जुमला कहकर अपने बयान को आगे बढ़ाऊंगा। यानी अगर गैर मासूम अपने वजूद पर काबू पा ले, गैर मासूम अगर अपने इस 6 फीट के बदन पर काबू पा ले तो अल्लाह उसको यह दर्जा अता करता है कि वो जब चाहेगा मरेगा। तो आप समझ में नहीं आता कि आइम्मा अहले बैत को जहर मिलता था तो असर नहीं करता था, और जब चाहते थे तो जहर असर करता था। चार दफा जहर दिया गया,
जब उन्होंने नहीं चाहा तो असर नहीं हुआ, जब उन्होंने चाहा कि अब हम जाना चाहते हैं तो जहर ने असर कर दिया। और ज्यादा बालतर बात करूं तवज्जो चाहूंगा, ये जवान ये बच्चा उलझ के कहता है कि जब पता था कि कर्बला में मारा जाऊंगा तो क्यों गए, मुझे अभी मालूम हो जाए कि रोड पर मिसाल के तौर पर फला फसाद हो रहा है और उसके अंदर लोग मारे जा रहे हैं, जो बाहर निकलेगा मारा जाएगा और मैं चला जाऊं तो सारा मजमा मजम्मत करेगा कि इन्हें जाना ही नहीं चाहिए था जब वहां मारे जा रहे थे। तो ये जवान मुस्तशरिक तालीमात ज़दा जवान इस्लामियात पढ़ने के बजाय इसराइलियात पढ़ने वाला जवान आज कॉलेज यूनिवर्सिटी के अंदर जब कुछ दिमाग में बिठाकर आता है तो वो पहला या एक सवाल या इस तरह के सवाल करता है कि जब मौला हुसैन को पता था कि कर्बला में मारा जाऊंगा तो हुसैन गए क्यों। फिर और बढ़ाता है, वो कहता है कि अगर मौला अली को पता था कि आज मेहराब में मेरे सर पे ज़र्बत लगेगी तो अली या तो अपनी हिफाजत का इंतजाम करते वरना गए क्यों। आइम्मा अहले बैत को पता था कि इसमें जहर है, अंगूरों में जहर है, शरबत में जहर है, इमाम रजा को शरबत में जहर दिया गया, इमाम रजा को अंगूरों में, इमाम हसन को शरबत में, इमाम रजा को अंगूरों में। जब आइम्मा को पता था कि इसमें जहर है फिर क्यों ले लिया। नक्कन साहब का बड़ा हसीन जुमला है, बुजुर्ग जिसका जिसका जो मेहनत होना मौलाना उसी के नाम से नकल करना अमानतदारी है। नक्कन साहब जुमला फरमाते हैं कि आइम्मा अहले बैत को अल्लाह ने हिदायत के लिए भेजा था, जब जिंदा रहने में हिदायत देते थे तो जिंदा रहते थे, जब उन्हें पता होता था कि हमारी शहादत से हिदायत मिलेगी तो शहादत कबूल कर लेते। सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। सलवात पढ़ेंगे मोहम्मद व आले मोहम्मद। मौत इख्तियारी, इख्तियार रखते हैं कि हम जब चाहें जाएं। ये अल्लाह, ये जो दुनिया है ना देखें, ये हमारी हमें आर्जी तौर पर दी गई है, वक्ती तौर पर दी गई है, इसमें हमारा इख्तियार कितना है हम खुद बेहतर जानते हैं। ये जो कपड़े मैं पहने बैठा हूं मैं समझता हूं मेरे हैं, ये कपड़े मेरे होते तो मेरी बात मानते ना, भला गाड़ी मैं समझ बैठा हूं कि वो मेरी है, गाड़ी मेरी होती तो अपने मालिक की बात मानती ना, भला जमीन मैं समझ बैठा हूं कि मेरी है, मेरी होती तो मेरी पसंद की काश्त होती ना, मेरी पसंद से तो चल नहीं रही हो, ये मालिक कैसा है जिसकी मखलूक बात ही ना माने। तो बस हम जो मालिक हैं वो फर्जी मालिक, करारदादी हैं, फर्जी हैं, तसव्वुराती हैं, हमने तय कर लिया है कि हम मालिक हैं, मालिक तो वो होता है जिसकी मखलूक बात माने। लिहाजा ऐलान हुआ मालिकुल मुल्क तबारक अल्लज़ी बियदिहि अल-मुल्क, और कुरान मजीद में अल्लाह के मालिक लिमन अल-मुल्क अल-यौम, ये आयात कुरान मजीद के अंदर जो अल्लाह के मालिक होने के ऊपर दलील है, मालिक हकीकी अल्लाह। अब वो जो मालिक हकीकी है चीज उसकी है ना, तो उससे पूछते हैं कि वो मिल्कियत किसी को दे सकता है या नहीं, वो किसी को दे सकता है मिल्कियत या नहीं। मिल्कियत वो दे सकता है तो फिर एक तसव्वुर ये आएगा कि वो जब दे देगा तो उसके पास नहीं रहेगी, तो अब वो जिसे मिल्कियत दे रहा है पहले उसका नफ्स खरीदेगा। मिल्कियत वो उसे देगा जिससे वो जिसका वजूद खरीद लेगा, जब उसका वजूद इसका हो जाएगा तो अब अगर अपनी मिल्कियत उसे दे देगा तो ये गैर को नहीं दे रहा। लिहाजा ऐलान हुआ मालिकुल मुल्क तो तिल मुल्क मंतशा, मालिकुल मुल्क जिसे चाहे मुल्क अता कर दे, और मुल्क किसे अता कर रहा है, वमिन अन्नास मन यश्री नफ्सहु इब्तिगा मरदातिल्लाह, कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने आप को बेचते हैं और अल्लाह की मर्जियों को ले लेते हैं। सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। अब वो मुल्क उसे देगा, जिसे मुल्क देगा वो होगा कि जिसने अपना वजूद अल्लाह के हवाले कर दिया हो। भाई आप अपनी चीज उसे नहीं देते ना जिससे छीनने का खौफ हो, जिसे बिगाड़ने का खौफ हो। जी हमारे यहां हमारे बुजुर्ग
हमारे खानदान हमारे बुजुर्गों में जो सुल्तानी का सिलसिला था, तो मसलन हमारे दादा हमारे बुजुर्ग थे बाबा तकी, वो बहुत से लोगों को कहते थे नहीं ये बिगाड़ देगा, मैं ऐसे नहीं पढ़ने दूंगा, डांटते थे कि ये सोच बिगाड़ देगा, ये आ गई तो सलाम ही नहीं देते थे कि ये बिगाड़ देगा। सरदार साहब आपके सामने थे तो बुजुर्गों क्या ये भाई क्यों नहीं दे रहे, बिगाड़ देगा, क्यों नहीं दे रहे, खराब कर देगा, तो उसके हवाले नहीं करेंगे जो खराब कर देगा। अब राइज तरीका है कि उसे दिया जाएगा जो बिगाड़े नहीं। भाई अल्लाह मुल्क देना चाहता है तो उसी को देगा ना जो बिगाड़े नहीं संवारे। और आपको और मुझे अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि हम उस दरवाजे पर बैठे हैं जिन्हें अल्लाह ने मुल्क अता किया है और उन्होंने बिगाड़ा नहीं संवारा है। अल्लाह अकबर, उन्होंने मुल्क संवारा है। तो तिल मुल्क का जिसे चाहे वो मुल्क अता कर दे। अच्छा अल्लाह मालिक और जिसे चाहे मुल्क दे दे, तो अल्लाह सूरज के निजाम का मालिक, चांद की गर्दिशों का मालिक, निजाम शमसी का मालिक, वहूश तुयूर और जमातात नबातात के उमूर का मालिक, कायनात के उमूर का मालिक। अब जब अल्लाह मुल्क किसी को देगा तो उसके अंदर भी वो जलवे नजर आएंगे, वो चांद के दो टुकड़े भी करेगा, वो डूबे हुए सूरज को पलटाएगा भी, वो दरख्तों से बातें भी करेगा, कंकरियों को हाथों पे लेगा तो वो कलमा पढ़ के बताएंगी, सलवार पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाह की है वो जिसे वजअलना मिनहुम अइमतन, और हमने बनाया है उनमें से कुछ को इमाम। जी साहिब साहब उलमा इकराम तशरीफ फरमाए, मौलाना करीम बख्श साहब, मौलाना कादमी साहब, मौलाना जहीन कादमी साहब मुजफ्फराबाद कश्मीर से तशरीफ फरमाए, पहली दफा हैदराबाद आए, जिंदगी में पहली दफा, तो आज मौलाना अली कदम पर भी ज्यारत के लिए गए, नजफी आलिम दीन है। तो मैं इन बुजुर्गों को, इन दोस्तों को भी सबक सुनाने और इनसे दुआ लेने के लिए ये अर्ज करूं कि ये जो मिनहुम है ना, वजालना मिनहुम आइमतन, हमने उनमें से कुछ को इमाम बनाया है। तो जिन में से बनाया है ना, वो एक मयार के, जिन में से इमाम बनाया है उनमें से, इसका मतलब एक जैसे हैं, उनमें से कुछ को इमाम बनाया है अल्लाह की मशीयत, उनमें से कुछ को इमाम बनाया है। तवज्जो चाहूंगा, अल्लाह आम इंसानों में मोमिनों को करार देता है, मोमिनों में मुत्तकियों को करार देता है, मुत्तकियों में औलिया को करार देता है। अल्लाह अपने खास बंदों में से नबियों को बनाता है, नबियों में से ही उलुल आजम को बनाता है, उलुल आजम पैगंबरों में ही एक को खातम बनाता है। और ये वो मयार एक है, लेकिन उनमें से किसी को अल्लाह इमाम बनाता है, अल्लाह उनमें से किसी को नबी बनाता है। अब वो जो एक मयार के लोगों में से अल्लाह बनाता है, उनमें मुमकिन है कि चार को इमामत ना मिले और एक को इमामत मिल जाए, मगर जिसे नहीं मिली है वो उस जिसे इमामत मिली है उसके लिए दलील बनेगा कि जब ये इमाम ना होने के बाद इस कमाल के हैं तो इमाम होते तो क्या होता। मैं लंबी बहस करने से गुरेज करता हूं और उस्ताद कमर जलालवी के दो मिसरे सुना देता हूं। मकामे हजरत अब्बास कम नहीं था कमर, मकामे हजरत अब्बास कम नहीं था कमर, पिलाती दूध जो जहरा इमाम हो जाता। अल्लाह इमाम बनाता है, लिहाजा जिन में से इमाम बनाता है अल्लाह
और उन्हें इमाम नहीं बनाया, मगर उस मयार के लोगों में जिन्हें इमाम नहीं बनाया उन्हें हम महफूज अनिल खता कहते हैं, इस्मत सुगरा पर फाइज कहते हैं, और जिन्हें इमाम बना लेता है अल्लाह उन्हें हम इस्मत कुबरा के हामिल कहते हैं, और उन्हें हम मासूम कहते हैं, महफूज नहीं कहते। यानी हजरत अब्बास महफूज हैं और मौला हुसैन मासूम है। मैं इल्म कलाम का एक सफा सुना रहा हूं आपको, ये इल्म कलाम बेमाना खस इसका एक सफा के महफूज अनिल खता, जिनकी जिंदगियों में खता का गुजरना हो, और इनमें सिर्फ इमाम बना लेता है अल्लाह तो वो मासूम। देखिए महफूज इंसान जब होता है कि जब उसमें अदालत कामिल हो, अदल कामिल हो तो वो महफूज हो जाता है, और जब अदल और अदालत शदीद हो जाए तो वो मासूम हो जाता है। मासूम हो जाता है या मासूम होता है? अल्लाह ने इन्हें दुनिया में आने के बाद मासूम बनाया, इनकी खिलकत में इस्मत है, इनके वजूद में इस्मत है, ये यहां आए नहीं थे तब भी मासूम थे। भाई आधी हदीस नहीं सुनाया करो, कुन तो नबीयन व आदम बैन अलमाए व तीन, मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम आबो गिल की दरमियानी कैफियत में थे। पूरी हदीस सुनाओ, काना अली वलिया, और अली उस वक्त भी वली थे, आदम बैन माए व तीन थे, यानी जैसे मैं नबी उस वक्त था ऐसे अली उस वक्त वली था। बाज लोगों को बहुत सारी मसाइल से गफलत का शिकार है, इतना है कि ये अल्लाह इन में से कुछ को इमाम बनाता है, और इमाम जिन्हें बनाता है उनके अंदर कुछ सिफात है, सिफात काम क्या है उनका, और किस मयार और किस कसौटी पर इमाम बनाया है। काम उनका यह है, यहदूना में अमरना, हमारे अम्र की हिदायत, अम्र इलाही की हिदायत, अल्लाह के कामों की हिदायत। मुदब्बिरात अम्र जहन में रहें, उलेल अम्र जहन में रहें, शबे कद्र में फरिश्ता अम्र लेकर आता है जहन में रहें। अल्लाह इन्हें हिदायत अम्र के लिए इमाम बनाता है, इनका काम है उम्मत की रहनुमाई, और इनका काम है अल्लाह का फैज बंदों तक पहुंचाना। यहदूना बिअम्रिना, क्यों क्यों अल्लाह इनको अम्र इनके हवाले कर रहा है? दो सिफतों की वजह से, लम्मा सबरू, पहली सिफत इनमें ये साबिर होते हैं, सब्र की हदें गुजर जाए, जुल्म की हदें गुजर जाए मगर ये सब्र की हद नहीं बताते। जालिम जुल्म करता करता थक जाए मगर ये उसके बाद भी तैयार होते हैं कि कुछ और भी होगा तो हम अल्लाह की खातिर तैयार हैं। लम्मा सबर हो, साबिर होते हैं ये, बर्दाश्त रखने वाले लोग होते हैं, लम्मा सबर हो। दूसरी वकानों में आयाते ना यूपिन, दूसरी सिफत, दूसरी शर्त ये अल्लाह की है। अल्लाह कह रहा है हमारी आयात पर यकीन कामिल रखते हैं, यकीन कामिल। जंगे जमल एक शख्स का बाजू वार हुआ, बाजू कट गया, कोहनी से हाथ कट गया, कटा हुआ हाथ इमाम अली की मौला अली की खिदमत में लाया, कहा या अली मेरा हाथ कट गया है, कौन बह रहा है, हाथ उठाया भाई दूसरे हाथ में। मौला ने उसके कटे हुए हाथ से उसे जोड़ा और कुछ पढ़ा, और अभी मौला ने कुछ ही देर के अंदर वो कलाम मुकम्मल किया, इसका हाथ ऐसे जुड़ गया जैसे पहले कटा ही नहीं था, हाथ पहले की तरह हो गया। तो मौला को अदब एहतराम करते हुए जाने लगा, दो कदम जाके लौटा, कहने लगा आपने क्या पढ़ा है मेरे हाथ पे? अब ये वो बात है कि जो इंसान अपनी हदों से बाहर निकल रहा है। बाज लोग अपना नुकसान कर रहे होते हैं और उन्हें पता नहीं होता वो अपने ही दुश्मन है, और ये ऐसी कैफियत में एक शख्स अपनी हदों से बाहर निकल रहा है, ये अपना नुकसान करेगा। तो कहने लगा आपने क्या पढ़ा था? हजरत फरमाया सूरह अलहम्द। तो जैसे ही हजरत फरमाया सूरह अलहम्द पढ़ी थी, सूरह शिफा, कहने सूरह अलहम्द पढ़ी थी। जैसे ही बेयकीनी का इजहार किया हाथ कटके गिर गया। इंसान यकीन की कैफियत में, तवज्जो चाहूंगा, यकीन की कैफियत में अगर हो तो समंदर पार कर सकता है। जब किसी ने कहा ना मौला अली से कि हजरत ईसा पानी पे चलते थे,
तो मौला ने फरमाया कि अगर फला रात में कुछ रियाजत और करनी होती तो ईसा हवा पे भी चल सकते थे। ये यकीन की कैफियत है। अब मौला अली का जुमला सुनिए जरा, कुर्बान जाए अली मौला के फरामीन और उससे निकलने वाली हिदायतें। फरमाते हैं लो कुशिफ अल गिता, अगर हिजाब को हटा दिया जाए, ये लो कुशिफ अल गिता मजहूल बोल रहे हैं ना मौला, ये नहीं बता रहे लो कशफ अल्लाह हो गिता नहीं कह रहे, अल्लाह अगर हिजाब को हटा दे, मजहूल फरमा रहे अगर हिजाब को हटा दिया जाए। पहले तो अली के बारे में हिजाब का तसव्वुर खुद अली की शाया निशान नहीं है, लिहाजा अली उसका नाम भी नहीं ले रहे कि जो हिजाब हटाने की बात कर रहा हो। फिर भी फरमा रहे नौ कुशे बल गिता, अगर मेरे सामने से हिजाब को हटा दिया जाए लमज दत्त को यकीना, तो मेरे यकीन में इजाफा नहीं होगा, मैं उस पार भी देखता हूं जैसे इस पार देखता हूं, मैं जैसे यहां देख रहा हूं मैं दीवार के उस पार भी देख रहा हूं, ये पर्दे ये दीवारें ये हिजाब मेरे लिए हिजाब नहीं है। अच्छा एक और मरहला आ गया, यकीन अगर हिजाब हटा दिए जाए तो यकीन में इजाफा नहीं होगा, तो यकीन तो होता ही वो है कि जिसमें इजाफे की बात ना हो, यकीन की कोई क्या कैफियत है, तो हां यकीन की तीन कैफियत है, इल्मुल यकीन जी, आपने मेरी कोई इल्मी दलील सुनकर मेरी बात मान ली ये यकीन है, मगर ये इल्मुल यकीन है। ऐनुल यकीन, आपने जो सुना था जाकर देख भी लिया, अब ये यकीन की बेहतर कैफियत है, मगर एक और कैफियत है वो है हक्कुल यकीन, सिर्फ देखा नहीं है उसको लम्स भी किया है, उसके वजूद को दर्क भी किया है। अब मेरे मौला से किसी ने पूछा या अली आपने अल्लाह को देखा है जो इबादत करते हैं, तो फरमाया मैं उस अल्लाह की इबादत ही नहीं करता जिसे देखा ना हो, मगर इन आंखों में दम कहां है अल्लाह को देखने का, मैंने अपने पूरे वजूद से अल्लाह को देखा है। पूरा वजूद मेरा अल्लाह का गवाह और अल्लाह का शाहिद है। देखिए एक हमारे दोस्त ने पिछले दिनों एक बात कर दी और इससे पहले उनके बारे में कोई ऐसी बात मिली नहीं है और आइंदा भी इंशाल्लाह नहीं मिलेगी, इंसान है उससे गलती हो जाती है, इरादा नहीं होता मगर गलती हो जाती है, तो अगर गैर इरादी गलती हो तो भी माजरत चाहना चाहिए करना चाहिए, और इरादी गलती हो तो तौबा करना चाहिए, ठीक है तो मैं जो चाहूंगा भाई मौला साहिब साहब आपको तो सुना रहा हूं, मौला अली जन्नत के लिए तो अमल अंजाम देते ही नहीं थे, जो मैं ये कहूं कि तकवा की बुनियाद पर जन्नत, मौला अली अमल अंजाम दे नमाज पढ़ते ही नहीं थे जन्नत के लिए, मौला अली रोजा नहीं रखते थे जन्नत के लिए। अब जरा मौला अली का फरमान सुने, फरमाते हैं या अल्लाह मैं जन्नत की तमा में तेरी इबादत नहीं करता, ये कारोबारियों की इबादत है, ये ताजरों की इबादत है, या अल्लाह मैं दोज़ख के खौफ से तेरी इबादत नहीं करता इसलिए कि ये गुलामों की इबादत है जो सजा से बचना चाहते हैं, या अल्लाह मैं दोज़ख के खौफ में तेरी इबादत नहीं करता ये गुलामों की और नौकरों की इबादत है, बल वजद तो अहलन ले इबादत है, और मैं तेरी इबादत इसलिए करता हूं तो कि तुझे लायक इबादत मानता हूं, ना मुझे जन्नत चाहिए सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद, इससे बेहतर और बुलंद सलवात मौला अली की ज़ात पर। के लिए ये बात खारिज बहस है, ये बहस ही नहीं होगी, बात ही नहीं होगी, ये बात अगर होगी तो मेरे और आपके लिए होगी, और अली वालों को तो अली ने इतना ऊंचा कर दिया
मैं कह दूं अली वालों का तो दिमाग अली ने आली कर दिया। फरमाया खबरदार खबरदार, अपने आप को न बेचना मगर कम से कम कीमत लगाना तो जन्नत लगाना। तुम्हारी कम से कम कीमत जन्नत है, तो जन्नत तो कम से कम कीमत है। इसीलिए अल्लाह ने जन्नती कहकर भी एक पैगाम दिया है, जन्नती मेरी जन्नत वजूद इलाही का कुर्ब। और ये जो वजूद इलाही का कुर्ब जिसे जन्नती कहा है सूरह मुबारक है फजर के आखिर में, फदखुली जन्नती, ये जो जन्नत मेरी जन्नत में दाखिल है, फदखुली जन्नती बस मेरी जन्नत में, ये अल्लाह की जन्नत क्या मतलब है। ये जो जन्नत है एक मुदब जन्नत है, एक जन्नती है मेरी जन्नत, ये जो अल्लाह की जन्नत है ये कुर्ब इलाही है। और इस जन्नत को पाने के लिए मरना जरूरी नहीं है, इस जन्नत को पाने के लिए मरना जरूरी नहीं है। और जिस जन्नत में अल्लाह हमें देखना चाहता है उस जन्नत के लिए मरना जरूरी नहीं है। इन्नल हसना वल हुसैना सैयदा शबाब अहल जन्ना, हसन हुसैन जमाना ने जन्नत के सरदार हैं। ये तर्जुमा गलत है, हसन हुसैन जमाना ने जन्नत के सरदार हैं, इसका मतलब है मर जाओ जन्नत में पहुंच जाओ अपनी मेहनतों के जरिए, वहां दो सरदार मिलेंगे जैसे हसन हुसैन कहते हैं। ये नबी कह ही नहीं रहे, हसनैन मुर्दों के सरदार नहीं है, बल्कि नबी की हदीस बहुत सामने की है, सादी जबान में सरकार ने, आसान जबान में सरकार ने फरमाया है इन्नल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहले जन्ना, हसन हुसैन जमाना ने अहले जन्नत के सरदार हैं। और अहले जन्नत होने के लिए मरना जरूरी नहीं है, इसी दुनिया में अहले जन्नत बन जाओ, हसनैन तुम्हारे सरदार है। सलवात पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद। तवज्जो है, अल्लाह उनमें से कुछ को इमाम बनाता है ताकि अल्लाह का अमर आम हो, अल्लाह का हुक्म आम हो, अल्लाह का फैज आम हो। और इसलिए बनाता है इमाम के लम्मा खबर हो, वो साबिर होते हैं, वकानु बे आयात ना यूकिनून, और अल्लाह की आयात पर यकीन रखते हैं। तो वो जो हक्कुल यकीन है ना उस पर अली फाइज है, हक्कुल यकीन। जी उलमा ने मिसाल दी है लिहाजा मैं जुरत कर रहा हूं मिसाल देने की, कि आग भड़क रही हो उसमें आप लोहे को डाल दें, कुछ देर तक तो ये तय रहेगा कि लोहा ये है और आग ये है, कुछ देर के बाद तय करना मुश्किल हो जाएगा कि लोहा कौन सा है और आग कौन सा। इस कैफियत को फना फिल, इसको फना की कैफियत कहा जाता है, फना की कैफियत, ये फना हो गया, इसमें गुम हो गया, खत्म हो गया इसमें। और जब उसमें खत्म हो जाता है तो फर्क महसूस नहीं होता, वो उसमें गुम हो जाता है। कमा हुआ अली में ऐसे गुम हो जाओ जैसे अली अल्लाह में गुम हो गया। और जब अली अल्लाह में गुम हो गए तो इसका मतलब यह कि अल्लाह बड़ा है ना, हमेशा छोटा बड़े में जाता है ना, ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, कोई अकीदे तौहीद को जरबे कारी नहीं लग रही। अली अल्लाह में गुम हुए इसलिए अल्लाह अकबर है, अल्लाह अकबर है। अल्लाह में फना होना उरफा के यहां एक मंजिल है, अल्लाह किसी में हुलूल नहीं करेगा, अल्लाह किसी के वजूद में नहीं उतरेगा। अगर अल्लाह किसी के वजूद में हुलूल कर रहा है तो ये कुफ्र है, इसलिए फिर मैंने अल्लाह को माजल्लाह अल्लाह अकबर नहीं माना। जिसमें अल्लाह उतर रहा है माजल्लाह वो बड़ा है, तभी तो वो उसमें जा रहा है। ये मिसाल मैं इस दखाने में दे चुका हूं, हम जर फरोश की दुकान पर गए, हमने कहा जी 6 गिलास और 1 जग दे दिए, उसने टेबल पे 6 गिलास रख दिए और 1 जग रख दिया, एक गिलास हमें छोटा लगा। मैंने कहा जी दूसरा ले आइए ये छोटा है, उसने कहा नहीं सब बराबर है। हमने कहा जी आपसे बहस नहीं करेंगे, हमने वो गिलास जिसे हम छोटा कह रहे थे 1 गिलास के अंदर डाल दिया और वो अंदर चला गया। मैंने कहा इसका अंदर जाना बताना ये छोटा है। भाई सलवात पढ़ने मोहम्मद और आले मोहम्मद। हम उन्हें इसलिए इमाम बनाते हैं कि वो साबिर हैं और हमारी आयात पर यकीन रखते हैं।
आयत का तर्जुमा और मुख्तसर सी तफसीर को यहां आज की मजलिस के लिए काफी जाना जाए। और इस आयत का एक मिस्ताक वो है जिसे अली इब्ने मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम मेरे मौला की आठवीं इमामत है। और खास सलाम हम उनको इसलिए करते हैं कि उनके दौर में निजाम इसना अशरी को तहफ्फुज़ मिला। इमाम का दौर वो खतरनाक दौर था कि अगर इमाम की वो जद्दोजहद और वो इमामत के फराइज ना होते तो 12 इमामी नजरिए को जो नुकसान पहुंचता वो नाकाबिले बर्दाश्त था। लिहाजा इमाम ने निजाम इसना अशरी को महफूज किया। इसलिए हम नबी को सलाम करके हुसैन को सलाम करते हैं और इमाम हुसैन के फौरन बाद इमाम रजा को सलाम करते हैं, जबकि इमाम हुसैन और इमाम रजा के दरमियान बाकी इमाम भी हैं। मगर हम इमाम रजा को इसलिए सलाम करते हैं कि उनके दौर में निजाम इमामत को तहफ्फुज़ मिला। इमाम उसे नहीं कहते जो हालात से मुतासिर हो जाए, इमाम उसे कहते हैं जो हालात को मुतासिर करे। इमाम को खुरासान ले गए थे ये सोचकर कि हम इन्हें महदूद कर देंगे, हम इनको नजारत रखेंगे, ये हमारे सामने रहेंगे और कोई तहरीक कोई जद्दोजहद हमारे खिलाफ नहीं उठा सकेंगे, कुछ नहीं कर सकेंगे। तो इमाम ने दरबार को मदरसा बना दिया। बराबर में मामून बैठा होता था और इमाम की कुर्सी लगी हुई होती थी और इमाम आने वालों के सवालात के जवाब देते थे। और वो बादशाह का और खलीफा का दरबार नहीं होता था, मुस्तफा का मदरसा होता था। कभी मुखालिफों को जवाब देते थे, कभी मसीहियों से मुनाजरा था, कभी यहूदियों से जवाबात का सिलसिला था। और इमाम हरेक को तशफी बख्श, कोई ऐसा गुरोह नहीं आता था इमाम से सवाल करने जो वापस जाते हुए कलमा न पड़े। लिहाजा रोजाना की बुनियाद पर इमाम रजा के जुमले सुन सुनकर उनके कलाम को सुनकर लोग मुसलसल मुसलमान हो रहे थे और जो मुसलमान थे और कुछ बिगड़े हुए थे वो इमाम की इमामत के कायल हो जाते थे। बड़ी तवील दास्तानें हैं, बहुत ही उम्दा मिसालें हैं। और मौला अली की विलायत पर और मौला अली की इमामत के ऊपर गुफ्तगू होती थी। किसी ने पूछा इमाम रजा से, मौला आज शाम भी ये बात हुई है इस मजमून की, मौला से पूछा मौला अली के साथ और आले अली के साथ ये दुश्मनी और ये ज्यादती और जुल्म क्यों हुआ? तो हजरत ने फरमाया कि जैसे शैतान को पता था कि आदम मुझसे अफजल है मगर हसद की बुनियाद पर आदम को सजदा नहीं किया, ऐसे ही हमारे जद अली के बारे में सबको पता था कि हमसे बड़ा आलिम है। भाई सलवात पढ़ लें मोहम्मद व आले मोहम्मद। जद अली की इमामत को कबूल नहीं किया गया। लिहाजा एक शख्स आ गया, कहने लगा कि आप इस बात के कायल हैं कि अल्लाह हर शय पे कुदरत रखता है। हजरत ने फरमाया ला रहे बिन अल्लाह अला कुल्ले शयइन कदीर, अल्लाह हर शय पे कुदरत रखता है। दो कदम आगे बढ़कर जेब से गोली कंटा निकालते हुए वाला के सामने रखा और कहा कि अगर अल्लाह हर शय पे कुदरत रखता है तो इस अंधे में दुनिया को डाल सकता है। इमाम ने फौरन उससे सवाल किया, तू करता क्या है? सवाल करके उसका मयार फहम जांचना चाहते हैं, लोगों से उनकी अकल के मुताबिक बात करो। जो इस फार्मूले से हटकर गुफ्तगू करते हैं ना, वो बात भी जाया करते हैं और सामने वाले को अपना दुश्मन भी बना लेते हैं। लिहाजा इमाम ने सवाल किया, तू करता क्या? कहने लगा बढ़ई हूं, नज्जार कारपेंटर हूं, खाती हूं, मेरा काम लकड़ी से चीज बनाना है, तख्त बनाता हूं, मेंबर बनाता हूं, कुर्सी बनाता हूं। हजरत के हाथ में असाए रसूल था, सरकार दो जहां का लकड़ी का असा था। मेरे मौला रजा ने आगे बढ़ाकर फरमाया, असा आगे बढ़ाते हुए फरमाया मुझे इससे तख्त बना दे। कहने लगा मैं तख्त बना सकता हूं मगर इस लकड़ी में सलाहियत नहीं है कि तख्त बने। हजरत ने फरमाया यही तेरा जवाब है, शय पर कादिर है मगर इस अंडे में सलाहियत नहीं है कि पूरी दुनिया को अपने अंदर ले सके। सलवात पढ़े मौला रजा की जात पर।
दौर में एक हसास और इम्तहान आफरीन मोड़ आया और वो था वली अहदी की कबूलियत। सुलह इमाम हसन, उससे पहले सुलह हुदैबिया, फिर सुलह इमाम हसन। हाकमैन का मसला कदर मुख्तलिफ है, लेकिन इमाम रिजा का ही वली अहदी कबूल करना जी। जिस सिस्टम से माजी में मौला अली नाला थे, माजी में इमाम हुसैन जिस सिस्टम से नाला थे, उस सिस्टम के लोगों के साथ वली अहदी कबूल करके बैठना बहुत मुश्किल है, और यही मुश्किल इमामत थी इमाम रिजा की। ये जो बाबुल हवाइज हैं, ये जो सहन शिफा है, ये जो हाजात का दरवाजा है, अल्लाह किसी को मकाम पता नहीं करता जब तक के उसने रियाजत और मेहनत न की। इमाम की मेहनत का एक जलवा अर्ज कर दूं आपसे, इमाम तकी की आमद पर लोगों ने कहा ये इमाम तकी इनके बेटे नहीं है। कयाफा शनास बुलाया गया जो चेहरा देखकर तस्दीक करे, कितना मुश्किल वक्त था। और ये जो एतराज कर रहे थे ये किसी और खैमे के लोग नहीं थे, ये एतराज करने वाले इसी खैमे के लोग थे। कितना मुश्किल वक्त था। जो इस मुश्किल वक्त को गुजार दे अल्लाह की मर्जी की खातिर, वो रिजा कहलाता है ना। और फिर जब वो रिजा हो जाए, अल्लाह की मर्जियों का हामिल हो जाए, तो फिर उसके दरवाजे पर हाजतें पूरी होंगी, लोग वहां से शिफा लेकर आएंगे। मैंने खुद अपनी आंखों से, सैकड़ों को नहीं कह सकता, दसियों मौजजे मैंने अपनी आंखों से देखे, इमाम रिजा के हरम में होने वाले मौजजे। पैदाइशी नाबीना बच्ची 3 दिन तक बंधी हुई थी, अचानक आवाज देने लगी मुझे सब नजर आ रहा है। उसे ले जाते हैं, फिर तस्दीक होती है, फिर उसकी फाइलें, उसके मेडिकल रिपोर्ट्स देखी जाती हैं कि ये सिर्फ बनी बनाई बात तो नहीं है, यहां पर इसने कोई किसी भी वजह से ऐलान कर दिया हो। फिर उसके बाद तस्दीक होती है, उसकी तहकीक होती है कि यह बच्ची सही कह रही है या ये मरीज जो शिफा याब हुआ है। व्हील चेयर के ऊपर अपाहज मरीज को ला के रखा गया, 2 दिन तक बंधा रहा, और फिर फौरन आवाज दी कि मेरा हाथ खोलो, मैं उठ रहा हूं। और उठते हुए चलते हुए सबीर तक गया, पानी पिया, पूरे सहन में चक्कर लगाने लगा। पूछा क्या हुआ था, कहा इमाम रिजा अंदर से आ रहे थे और मुझे कहा खड़े हो जाओ, जाओ अपने पैरों से चल के जाओ। ये मौजदा मेरे पास, वो कहान अखबार की कटिंग होगी जो ईरान के बड़े अखबारों में एक अखबार है, फारसी अखबार है, कि मशहद के एक मजबा में एक ऊंटनी को नहर कर रहे थे, उसने अपना घुटना छुड़ाया और मजबा से दौड़ी भागी, और खुरासान के मशहद के शाहराहों पर होती हुई उसके पीछे पीछे उसके मालिक और कसाई उसके पीछे पीछे भाग रहे थे, और भागती हुई मुख्तलिफ रस्तों से होती हुई हरम इमाम रिजा में आ गई, और बिल्कुल उस जाली के सामने घुटने टेक के बैठ गई जहां मरीजों को वहां शिफा मिलती, और मुसलसल उसकी आंखों से आंसू जारी थे। वहां मौजूद उलमा से पूछा कि क्या हुक्म है, अब क्या करें, क्या इसने खुद को इमाम रिजा की जमानत में दे दिया है, लिहाजा इसे नहर नहीं करो। ये वाकयात रोजाना के इमाम रिजा के हरम में, अल्लाह हम सबको इमाम की ज्यारत की शरफयाबी की दुआ की कबूलियत के लिए बरंदर सलवा। मुकम्मल तौर पे ये वबा खत्म हो जाए इस दुआ की कबूलियत के लिए सलवा। तो उस इमाम रऊफ और मेहरबान की बात है कि जिनकी इमामत का एक उनवान लम्मा सबरू है, और मौजजात मौला के मैं अर्ज कर रहा था कि दो बड़े मौजूआत को छोड़कर एक मौजू वली अहदी का है। वली अहदी मौला का कबूल करना बहुत से लोगों के ईमान की आजमाइश थी, इमाम को छोड़कर ना जाए और इमाम की इमामत को तस्लीम करें माने। मगर हजरत ने जो वली अहदी कबूल की उसके बहुत सारे असबाब हो सकते हैं, बहुत सारे असबाब हैं, मगर दो की तरफ तवज्जो चाहूंगा। एक सबब तो यह था इमाम ने क्यों मामून रशीद के दरबार में बैठना पसंद फरमाया,
की, जिस मामून रशीद ने बाद में जहर भी दिया इमाम को, क्यों पसंद फरमाया वहां बैठना। वो वाली गुफ्तगू तो बहुत मुश्किल से हजम हो पाती है, समझाना मुश्किल होता है, समझना मुश्किल होता है कि इमाम से कहा कि अगर आप कबूल नहीं करेंगे तो हम आपको मार देंगे, तो बाद में भी तो मार देंगे, मतलब ये वाली गुफ्तगू मैं नहीं करूंगा। लेकिन इमाम ने जो तस्लीम किया उसके दो सबब थे। एक सबब यह था कि नए नए मुसलमान हो रहे थे लोग, और नौ वालिद मुसलमानों को इस्लामी अकायद से आशनाई नहीं थी, लिहाजा इमाम ने इस्लामी अकायद तौहीद नबूवत इमामत कयामत और उससे जुड़े हुए 50 और अकायद, उन सब की वजाहतें की, लोगों को सही इस्लामी अकायद से आशना किया। एक हल्की सी बात इशारा तरफ करूंगा कि हमें जब किसी ऐसी मजलिस पढ़ने के लिए बुलाया जाता है जहां हर दूसरा बंदा 17वें ग्रेड के अफसर, कोई जनरल साहब बैठे होते हैं, कोई ब्रिगेडियर साहब बैठे होते हैं, कोई जनरल साहब बैठे होते हैं, बाद जनरलों के यहां भी मजलिस के लिए मेरा जाना होता है, ये जजेस के यहां की मजालिस के लिए जाना होता है, हाई कोर्ट के जज हैं जी और बहुत मजबूत जज हैं, उनके घर की मजलिस से मैं उसमें जा रहा हूं, बाद सियासतदानों के मशहूर मुख्तलिफ पार्टियों के सियासतदानों के यहां की मजलिस के लिए जाना होता है, तो बाद लोग हम पर एक शुभा डालते हैं कि भाई ये तो आप क्या एक लफ्ज़ बोलते हैं अंग्रेजी में, ये तो आपको कहना वो बड़े लोगों की मजलिस पढ़ते हैं और पैसे वालों की मजलिस पढ़ते हैं, इससे गरज नहीं, गरज मेरा जो शौक होता है या मैं जो दिलचस्पी रखता हूं इस, वो सबब ही होता है कि ये वो तबका है कि जो बोलने के आदि हैं, सुनने के आदि नहीं, आदत ही नहीं है उनकी, उनकी जिम्मेदारियां, उनकी कुर्सी, उनके नीचे सैकड़ों लोग माते हैं तो होते हैं पूरी टीमों में के अंदर टीम, और फिर मालूम हुआ जी सरबरा है वो अपने इदारे के, तो उनके आगे मजाल है किसी की क्यों बोले, खासतौर पे वो जो इनके जरिए से तनख्वाह लेता हो मजाल ही नहीं, तो इनको आदतन बोलने की आदत हो जाती है। अब ऐसे अफराद जो बोलने वाले हों उन्हें अगर कुछ सुना दिया जाए और उनकी काउंसलिंग हो जाए, उनके जहन में कोई उलझन थी, मैं एक बहुत बड़ा नाम है, नाम लूंगा तो आप फौरन पहुंच जाएंगे, पाकिस्तान के बड़े वजीर भी रहे, बड़ा नाम है, इस वक्त वो किसी वजारत में नहीं है लेकिन कई दफा वजारतों में रहे और उनकी फैमिली में भी बहुत बड़े वजीर हैं, उनकी तरफ से पैगाम आया कि जी मैं नमाज तो हाथ खोल के पढ़ता हूं मगर सजदे का नहीं रखता, इसलिए कि करबला से पहले भी तो सजदा होता था, नबी ने भी तो सजदा किया, तो करबला तो बाद में हुई है और आप कह रहे हैं करबला की खाक पे सजदा करें, तो पहले वाले सजदा क्या करते थे। तो हमने उनसे बात की, उन्हें तवज्जो दिलाई और वो अल्हम्दुलिल्लाह कायल हो गए। अब वो एक आदमी कायल नहीं हुआ, वो 50 आदमियों को समझाएगा, तो बात लोग समझने की कोशिश करें कि हमारा मतलब क्या होता है, एक मतलब ही है। तो उसमें हमने उन्हें जवाब दिया कि नबी के जमाने में भी खाक पर ही सजदा होता था, पाक खाक, हलाल खाक, जायज खाक जी, गजबी जगह की मट्टी ना हो, पाक हो, नबी के जमाने, नबी ने सही बुखारी में हदीस जो इलत ली अल्लाह सुजदा, अल्लाह ने खाक को मेरे लिए सजदागाह बनाया है, सरकार ने कभी कपड़े पे सजदा नहीं किया, बल्कि हत्ता हजरत अबू सईद खुदरी को नमाज की हालत में उनका अमामा पकड़ के पीछे कर दिया, क्योंकि उनका अमामा जमीन पे लग रहा था, पेशानी जमीन पे नहीं लगी, तो सरकार ने उनका अमामा पीछे कर दिया, और बाद में जब उन्होंने कहा या रसूलल्लाह तो फरमाया तुम्हारी पेशानी खाक पे नहीं लगी, तो सरकार खुद खाक पर सजदा करते थे। वो और बात है कि अगर मेरे मासूम इमाम ने करबला की खाक को ताबतुल अर्जुल लतीफी आदो फिर तुम कह दिया, ताबा और तैयब है वो खाक जिसमें है शहदाए करबला तुम दफन, अगर मेरे छठे इमाम ने उस जमीन को तैयब और ताहिर कह दिया हो तो खाक पर तो सजदा करना ही है, तो बेहतर नहीं है कि उस खाक पर सजदा कर ले जिसे मासूम तैयब और ताहिर कह रहे हैं। फिर हमने उन्हें दलील दी कि क्या कुरान की इस आयत से ये बात वाजे नहीं होती कि हमें खाक पर सजदा करना चाहिए, जब मौला अली से पूछा गया कि कयाम एक है, रुकू एक है, सजदे दो क्यों हैं, हर रकत में एक कयाम, हर रकत में एक रुकू, मगर सजदे दो हैं, तो मौला अली ने फरमाया तुमने ये आयत नहीं पढ़ी, मिन्हा खलकनकुम वफीहा नुईदुकुम, इसी मट्टी से बनाए गए हो, इसी में वापस जाओगे,
पहला सजदा तुम्हारी विलादत की याद दिलाता है, दूसरा सजदा तुम्हारी मौत की याद दिलाता है। विलादत और मौत याद आएगी। अब अल्फाज ये मेरे हैं, पहला सजदा विलादत की याद, दूसरा सजदा मौत की याद, दोनों सजदों के दरमियान मुख्तसर कयाम जिसे जिंदगी कहा जाता है। इतनी सी है बस ये। जब हजरत नूह से पूछा ना, जब आ गए साहिब ने पूछा नूह कितनी जिंदगी गुजारी, 2500 साल वाले हजरत नूह अलैहिस्सलाम, उनसे पूछा कितनी जिंदगी गुजारी, फरमाने लगे इतनी गुजारी है जैसे धूप में से साए में आया हूं। यानी 2500 साल जीने के बाद भी वो कह रहे हैं इतनी सी जिंदगी का। तो ये हमारी जिंदगियां इतनी सी हैं और इतनी मुख्तसर जिंदगी इस्तग़फार पर मुश्तमिल है। वो दौरानिया दो सजदों के बीच का दौरानिया अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी वाक़िफ़ुल्लैल अज़ीज़ो। तो एक सबब अकायद का इस्लाम और एक सबब तहजीब इस्लामी, सकाफत इस्लामिया से आगाह और आशनाई देना कि कैसे एक मुसलमान को होना चाहिए। मिसालें हैं, मैंने तर्क की, इतना अर्ज करूंगा कि हम जिस निजाम इमामत से जुड़े हुए हैं वो निजाम इमामत हमें बंद गली में खड़ा नहीं करता बल्कि हमारे लिए रस्ते निकालता है, हमारी रहनुमाई के रस्ते हमें फराहम करता है। हम कभी इनसे जुड़ने के बाद नजरियाती तौर पर परेशान नहीं होते, माती तौर पर परेशानी तो है, इसलिए कि मौला ने फरमाया जो मुझसे मेरी विलायत को इंतखाब करना चाहता है वो फख्र का लिबास, परेशानियों का लिबास ओढ़ने के लिए तैयार हो जाए। लिहाजा ये बहस ही नहीं होगी कि कब तक जनाजे उठाएंगे, कब तक जुल्म बर्दाश्त करेंगे, कब तक हमारे साथ ये होगा, इसलिए कि नजरिया तकाजा करता है कि आपके साथ यही हो और इसे खुश व खुर्रम खुर्रम और रजा बे राजी बे रजा और कजा व कदर समझकर हमें जिंदगी आगे बढ़ानी है। अलबत्ता खुदकुशी का हुक्म नहीं है, हिकमत व दानाई के साथ। मेरी और आपकी हैसियत क्या है? जब हमारे रहनुमाओं ने, हादियों ने, आइम्मा ने, अहले बैत ने इस दुनिया को ऐसे गुजारा है जैसे कभी कभी हमें गुजारने का मौका मिलता है, अगर मुसीबत ऐब होती, मुसीबत ऐब की कोई चीज होती तो अल्लाह ने तय कर रखा है कि हर ऐब अहले बैत से दूर है, मगर मुसीबत अहले बैत से करीब है तो माने कि वो ऐब नहीं है। मुसीबत ऐब नहीं है, मुसीबत नेमत है। जितनी मुसीबतें बढ़ती हैं इतना ही सलाहियतें बढ़ती हैं और अल्लाह इंसान की सलाहियतें बढ़ाना चाहता है। चलिए अपने जहनों को कुछ देर के लिए करबला ले चलिए, जहां कतीलुल अबरात, जहां मुसीबत मुसीबतों का सामना करने वाले कुरान सूरह मुबारक बकरा की ये जो आयत है ना, वला यबलुवन्नकुम बिशय्यिन मिनल खौफि वल जूइ वनक्सिल मिनल अमवालि वल अन्फुसि वस्समरात। हम तुम्हें 5 आजमाइशों में मुब्तला करेंगे। हम में से कोई एक आजमाइश में मुब्तला होता है, दूसरी जिंदगी भर हमें मुश्किल नहीं आती, किसी को दूसरी आती है तीसरी नहीं आती, किसी को चौथी आती है तो पहली नहीं आती जी। वला नबलुवन्नकुम बिशय्यिन मिनल खौफ, खौफ एक मुश्किल है, वल जूइ भूख, नफ्स मिनल अमवाल माल का छिन जाना लुट जाना, वल अन्फुस वस्समरात जानों का जाना, समरात यानी औलाद का मरना। ये 5 आजमाइशों में कभी हमें एक का सामना करना पड़ता है, दो का, फला नहीं तो फला, लेकिन करबला में अल्लाह ने हुसैन से ये 5 आजमाइश, करबला के मैदान में आजमाइशों की 5 किस्में जो कुरान ने बयान की हैं वो इमाम हुसैन का, इमाम हुसैन पर आई हैं, इमाम ने उनका मुकाबला किया है। जब हुर ने इमाम हुसैन के घोड़े की लगाम पकड़ी, वल रब लवन्नकुम बिशय्यिन मिनल खौफ को सुनिएगा, खौफ
जब हुर ने इमाम हुसैन के घोड़े की लगाम को पकड़ के चाहा के मोड़े, वो ले जाना चाह रहा था यजीद की तरफ कि मैं आपको गिरफ्तार करके यजीद के हवाले करूंगा, तो उस वक्त में इमाम हुसैन ने ऊंची आवाज में कहा था, तेरी मां तेरे गम में बैठे। तो ये जुमला सुनकर जनाब जैनब के रोने की आवाज बंद हुई। जब शब आशूर हुर अपने बेटे से मुकालमा कर रहा था तो कह रहा था कि जब मैं कल जाऊंगा तो हाथ बांध कर जाऊंगा और सर पे अमामा नहीं रखूंगा, इसलिए कि अमामा इज्जतदार लोग रखते हैं, और हाथ बांध के इसलिए जाऊंगा कि मैंने जब हुसैन का घोड़ा रोका था तो उस वक्त बीबियों के रोने की आवाजें आई, मैंने जहरा की बच्चियों को रुलाया है, मैंने नबी जादियों को रुलाया है, नफ्स मिन अल-अमवाल वल अनफुस वस-समरात, ये पांचों इन आजमाइशें करबला हैं। माल खत्म हो गया, ऐसा खत्म हुआ कि पीने को एक घूंट भी पानी न आया, प्यासा काफिला है। सलाम करें उन बच्चों को कि जो मिलकर आवाजें लगाते थे अल-आताश अल-आताश, शायद किसी जिंदा जमीर तक ये आवाज पहुंच जाए और वो अहले बैत के बच्चों को पानी पिला दे। मगर अज़ादारो मौलाइयो, सलाम करें इन बच्चों को। इंसानी तहजीब में पानी का मांगना ऐब नहीं है। मसलन मैं किसी से पानी मांगू, कोई नहीं कहेगा ये भीख मांग रहे हैं, लेकिन अगर मैंने कहा मुझे रोटी दे दो तो इसे ऐब तसव्वुर किया जाता है, इसे मांगना तसव्वुर किया जाता है। इंसानी तहजीब में पानी मांगना ऐब नहीं है, मगर रोटी मांगना ऐब है। सलाम हो इन बच्चों पर, ये जितने प्यासे थे इतने भूखे भी थे, रिवायत में नहीं मिलता कि इन्होंने अल-आतश के साथ अलजू ये भी कहा हो कि भूख लग रही है। जानते हैं कि हम ये आवाज बुलंद नहीं करेंगे। जब कूफे के बाजार से गुजरते हुए काफले को एक खातून ने सदके की खजूरें, अहले बैत के इस काफले को सदके की खजूरें भेजी, तो शदीद भूख थी बच्चों को। एक बच्चे ने एक दाना उठा लिया तो जनाबे जैनब की दूर से आवाज आई है, सदका तो अलैना आराम, हम पे सदका आराम है। तो जिस खातून ने वो सदका भेजा था वो बाहर आ गई अपने घर से और जनाबे जैनब से कहने लगी, सदका तो अहले बैत पे आराम है, अजरकुम अल्लाह अजरकुम अल्लाह, जो रोने आए। बीबी ने फरमाया, तू अहले बैत को जानती है? कहने लगी, अहले बैत के फर्द फरीद इस वक्त हुसैन है, अहले बैत के फर्द फरीद इस वक्त हुसैन है। बीबी ने फरमाया, हुसैन की बहन को जानती है? कहा, वो मेरी मखदूमा है, मेरी मौज़मा है, जैनब बिन्त अली। फरमाया, अगर जैनब को इस बाजार में देखेगी तो पहचानेगी। तो कुछ नाराहती का इजहार करते हुए कहा कि कहां जैनब और कहां बाजार। मेरी बीबी की आवाज आई, उम्मे हबीबा पहचानो, अजरकुम अल्लाह अजरकुम अल्लाह अजरकुम अल्लाह, जिन्होंने आए हैं अपनी आवाजों को आजाद करेंगे। मौला साजिद फरमाते हैं कि जब तुम बुलंद आवाज में गिरिया करते हो तो इमाम फरमाते हैं, या अल्लाह ये हमारे आमर को जिंदा कर रहा है। समझदारियां कुर्बान हो करबला के बच्चों पर। क्या सन और साल है जनाबे सकीना का? सब जानते हैं, तस्वीर हजारों दफा आपने सुना, चार साल का सन है। मामूलन चार साल की बच्चियां अपने बाबा की गोद में आती हैं, माएं उनको कपड़े बदलवाती हैं। लेकिन कभी
करबला में इमाम हुसैन की हयात तैयबा में शहादत से पहले और फिर शहादत के बाद कूफा, शाम, शाम का दरबार, शाम का जिंदान, यहां तक कि शहादत हो गई। इतना तवील सफर किया इस बच्ची ने घुट घुट कर, जिंदान में इसका दम तो निकल गया मगर कोई एक जुमला शिकवे का नहीं बोला, कोई एक जुमला नहीं मिलता जनाबे सगीना का जो अल्लाह से शिकायत करें, जो कहें कि ये हमारे साथ गलत हो रहा है, जो बेसब्री का इजहार हो। समझदारियां कुर्बान, आप रो रहे हैं, एक बाप की मजलिस से तरहीम है ना, उनकी औलाद बैठी है सुन रहे हैं। बेटियों से बाप को बड़ा प्यार होता है और बाप को भी बेटियों से बड़ी रग़बत होती है। ये कैफियत मैंने करबला में देखी जब ज़ुलजना खबर शहादत लेकर आया। ज़ुलजना ढूंढ रहा था सकीना कहाँ है, अजरो कमल अल्लाह, अजरो कमल अल्लाह। उसी दरवाजे पे जाके उसने पैर मारे जिस खेमे में सकीना थी, और बीबी ने जब बाबा के घोड़े के पैरों की आवाज सुनी तो किस उजलत में बाहर आई होगी। अहले दिल जान सकते हैं, दरे खेमा पे आके खड़ी हुई, पहले गौर से देखा कि घोड़े की जीन ढलकी हुई है और रकाबे कटी हुई हैं और लगाम जमीन पर खत बना रही है। इस कैफियत में बाबा के घोड़े को देखा तो समझ तो गई कि माजरा क्या है, मगर मेरी बीवी ने इंतहाई विकार के साथ कदम उठाए, इंतहाई विकार के साथ कदम उठाए, करीब आके खड़ी हुई, घोड़ा गर्दन झुकाता चला गया। क्या जवाब दे सकीना को, क्या पूछेगी अब बाबा के घोड़े से, क्या बताएगा कि हुसैन को कहां छोड़ा। एक मरतबा सकीना ने गर्दन पे हाथ रखा और एक सवाल किया, या जवाब दो अभी हल सुखया अभी अब कुतला अच्छाना, ए बाबा के प्यारे घोड़े मुझे ये बता दे, पानी पिलाकर मारा क्या मेरे बाबा को, प्यासा मार दिया। मकफूर के दर्जात को बुलंद फरमा, कोताहियों से दरगुजर फरमा, इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा। हैदराबाद के मशहूर मारूफ नौहा खान जनाब फहीम अब्बास से दरख्वास्त गुजार हूँ कि वो आएँ और नौहा खानी करें। जनाब फहीम अब्बास और उनके साथी